हेलो फ्रेंड्स, आज आपको मैं बताऊंगा बोलेरो SLX किस प्रकार चलाई जाती है। अब आपको अंदर से बताता हूँ किस प्रकार से चलाई जाती है। यह है गियर सिस्टम, ठीक है। ये हैं पेडल्स, ये रेस, ब्रेक, क्लच। अब आपको बताता हूँ गियर किस प्रकार से लगाया जाता है। एक क्लच को दबा के, और फिर ये न्यूट्रल है, 1 नंबर, 2 नंबर, 3 नंबर, 4 नंबर और ये 5, ठीक है। और ये रिवर्स। अब आपको चलाकर बताता हूँ किस प्रकार से चलाते हैं। ये देखो, न्यूट्रल क्लच बीच के दबा के और 1 नंबर डाल दिया गया। ये देखिए, धीरे धीरे क्लच छोड़िए। आप जब भी चलाना सीखो तो खुले एरिया में सीखना, क्योंकि आपको चलानी नहीं आएगी तो किधर भी अड़ सकती है। ठीक है।